नमस्कार साथियों, आप सभी को हम दिखा रहा हूँ अलायंस का टायर 710 नंबर। इनके ऊपर अस्पा का रंग हुआ है, ब्लैक वाइट टायर है अलायंस कंपनी का 710 नंबर। इनका गुड्डी देख लो, डिजाइन देख लो, जो कुछ लिखा होगा हकीकत में वो दिखाएंगे इस ब्लॉग में, तो बने रहिए। R1W रेडियल एग्रीफ्लेक्स 372 अलायंस BF 710 60R30 टायर साइज टूप्लेस है। देखिए सुनील भाई है, टायर लगा रहे हैं अंदर में। चौड़े चौड़े टायर खरीदने के लिए गिरन टायर सर्विस की दुकान में आए। आप सभी को सस्ते दामों में टायर मिलेगा। फुल ब्लैक देखिए, जितने भी टायर है 710 नंबर है बाहर में। लगा दे, आदमी से बड़ा तो टायर ही है, टायर हिलेगा कैसे। लगावा जार। ये अपोलो का नेलुंटर है। आप सभी को टायर चाहिए तो आके लीजिए, गिरन टायर सर्विस के दुकान में उपलब्ध है सभी कंपनी।